आम आदमी पार्टी में जारी अंतर्विरोध के बीच दिल्ली के सीएम और आप पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल आज दोपहर बाद दिल्ली वापस लौट रहे हैं। गौरतलब है कि केजरीवाल बेंगलोर में जिंदल नेचुरोक्योर संस्थान में पिछले 11 दिनों से नेचुरोपैथिक थेरेपी के जरिए मधुमेह और खांसी का इलाज करा रहे थे। अब केजरीवाल की तबीयत पहले से काफी बेहतर है और उन्हें आज दोपहर के बाद छुट्टी मिल सकती है। इधर दिल्ली में केजरीवाल की गैरहाजिरी में उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया कार्यभार संभाले हुए हैं। वैसे आपको याद दिलाते चलें कि आम आदमी पार्टी के अंदरूनी खेमे में स्टिंग के मुद्दे पर घमासान मचा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ पार्टी दो गुटों में भी बंटती हुई नजर आ रही है, जहां एक तरफ पार्टी के दो वरिष्ठ नेता प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव के पार्टी से निकाले जाने की चर्चा गर्म है, तो वहीं पार्टी के ही दो नेताओं राजेश गर्ग और शाहिद आजाद ने केजरीवाल के खिलाफ ऑडियो टेप जारी करके कोहराम मचा दिया है। बहरहाल अब जबकि केजरीवाल वापस लौट रहे हैं तो देखना होगा कि वो इस स्टिंग पर क्या सफाई देते हैं। नेक्स्ट 9 न्यूज़ के लिए गायत्री गुप्ता।